जी दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल बर्ड्स लवर। नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों। आज मेरे पास कबूतर हैं सेल के लिए, दिल्ली शंकर विहार से। चेक करें आप क्वालिटी। ये सारे के सारे कबूतर सेल के लिए अवेलेबल हैं। कबूतरों का प्राइस 480 रुपये रहेगा। जो भी भाई कबूतर परचेज़ करना चाहे भाई से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम भाई का नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देंगे। आप डायरेक्ट भाई से प्राइस के रिलेटेड बात और लोकेशन से रिलेटेड बात सीधा भाई से कर सकते हैं। जिस भी भाई को कबूतर समझ में आए भाई से कॉन्टैक्ट करें।